हेलो फ्रेंड्स। हाँ, तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे एक रिमिक्स लाइव एक ऐप है मैंने प्ले स्टोर पे देखा तो मैंने वो डाउनलोड कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस ऐप के बारे की खासियत बताना चाहूँगा। तो ये रिमिक्स लाइव मैं इसको ओपन करने जा रहा हूँ। ओपन में कर दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ ऐसा इसका पेज खुल के आएगा। फ्यूचर बीट, यहाँ से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे कर सकते हैं। बढ़िया है फ्रेंड्स। अब देखिए और भी बढ़िया ऐप है। वैसे आप डाउनलोड करिए प्लीज़। तो फिर नया देख लीजिए। कर दिया है। काफ़ी बढ़िया है। आप मतलब इसको जैसे आपको सिंपल वो टोन सुननी है, रिंगटोन ये रिकॉर्ड करके फ़ोन में लगानी है। आप कैसे भी मनचाही रिकॉर्डिंग आप अपने फ़ोन में लगा सकते हैं फ्रेंड। तो प्लीज़ मैं आपको MX प्ले में जाके दिखा भी सकता हूँ कैसे मैंने सेव भी कर लिया। सेव भी हो जाती है उससे रिकॉर्ड से। मैंने 6 रिकॉर्डिंग की, तो अभी की मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। जी आपकी ये हो गई फ्यूचर बीट। ठीक है फ्रेंड्स, चेक कर लीजिए आप खुद सुन के। तो फ्रेंड्स ठीक है, मैंने आपको ये वीडियो आपके लिए बनाई है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।